عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إذا لظالمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز حاضرین بزرگوں نوجوان دوستوں اور خصوصاً گڑامبر کے نوجوانوں الحمدللہ عمر آباد کے بازو یہ قریہ ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ گڑامبر ہمیشہ ایک تاریخی بستی ہے. دیکھتے ہیں تقریباً 100-150 سال سے پرانی اس کی تاریخ ہے. اسحاق بٹی ایک پاکستان کے ایک مشہور اہل حدیث عالم دین ہیں, انہوں نے جب عمر آباد کا ذکر کیا ہے تو عمر آباد کے بعد جو گڑامبر ہے اس کا بھی ماشاءاللہ انہوں نے اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے. یہ وہ تاریخی بستی ہے, یہاں سے ماشاءاللہ بہت سے لوگ پیدا بھی ہوئے اور عہد ہو بھی رہے ہیں. تو لہذا جب عمر آباد 100 سال جب اس کے پورے ہو رہے ہیں تو اس کے اطراف و اکنا میں اس کا اثر نظر آنا چاہیے. الحمدللہ وہ اثر نظر آ رہا ہے اور یہاں علماء بھی ماشاءاللہ اور ہمارے کئی شاگرد بھی گڑامبر کے ماحول کو سدھارنے, مردوں میں, عورتوں میں, بچوں میں سدھار لانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں سے ہماری گزارش ہے کہ جو بھی اصلاحی پروگرام ہو مردوں کا, عورتوں کا, بچوں کا, آپ اس میں مکمل طور پر ساتھ دیں. اللہ تو یہی فرماتا ہے کہ نیکی کے کاموں میں دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے. تو الحمدللہ گزشتہ رات یہاں نوجوان جمع ہوئے, علماء نے تقریریں کی, ان کو سدھارنے کی کوشش کی, تو اس کی آخری کڑی میرے اس درس کے طور پر آپ کے سامنے چند باتیں میں رکھ رہا ہوں. ہمارا موضوع یہ ہے موجودہ وقت میں نوجوانوں کو فتنوں سے کیسے بچایا جائے. بہت بڑا اہم موضوع ہے, انشاءاللہ سورہ یوسف کی روشنی میں کچھ باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. آپ جانتے ہیں دشمنان اسلام اگر کسی کو ٹارگٹ کرتے ہیں تو وہ نوجوان ہیں. آج امت مسلمہ میں کوئی طبقہ سب سے زیادہ بگڑا ہوا, دین سے دور, دین بیزار ہے تو وہ نوجوانوں کا ہے. اگر آپ امت مسلمہ کی شبی کو دیکھنا چاہتے ہیں تو امت مسلمہ کیسی ہے, فتنوں سے متاثر ہے یا نہیں, اگر وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نوجوانوں کو دیکھ لو. شیطان تو اور دشمنان اسلام یہ مطلب نوجوانوں کو اور عورتوں کو ٹارگٹ بناتے ہوئے کام کر لیے اور وہ کامیاب بھی ہو گئے, اور ہمارا نوجوان بھی دین سے اتنا دور ہے کہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے یا اسلام کی طرف منسوب کرتے ہوئے شرماتا بھی ہے, اور وہ ایسے لباس میں رہتا ہے اسے دیکھ کر پہچان بھی نہیں سکتے کہ مسلمان ہے. میرا خود واقعہ ہے, کبھی خطبہ دینے کے لیے بنگلور جاتے ہیں تو وہاں سے واپس ہو رہا ہوں میں برنداون ایکسپریس میں, میرے سامنے ایک نوجوان بیٹھا ہے پورے کلین شیو, ہاتھ میں کڑا بھی ہے, سمجھ میں نہیں آیا یہ مسلمان ہے یا نہیں. اور میری عادت ہوتی ہے جب بھی کسی مسلمان کو دیکھتا ہوں تو سلام کرتے, خیر خیریت پوچھتے, سورہ کہف پڑھے گا جمعہ کے دن. پورا سفر گزر گیا, وانمبڑی آنے کے بعد معلوم ہوا مسلمان, دیکھنے سے ایسے معلوم ہونا کون کی سیٹ ہے کون کی بیوپاری ہے, لیکن السلام علیکم بول رہا فون پہ. تو ایسا مسلمان کے ظاہر کو دیکھ کر بھی یہ پہچان نہیں سکتے کہ یہ مسلمان ہے یا نہیں, ایسے آج نوجوانوں کی حالت. تو آج دیکھتے ہیں نوجوان طرح طرح کے فتنوں میں پڑا ہوا ہے. سب سے بڑا جو فتنہ ہے نوجوانوں کے لیے وہ اللہ سے دوری ہے. نوجوان آج اپنے رب کو نہیں جانتا, حقیقت ہے. دوسری چیز یہ ہے آج نوجوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بھی دور ہے. اسے یہ نہیں معلوم اللہ تعالیٰ نے مجھ پر سب سے بڑا جو احسان کیا وہ یہ ہے توحید کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا ہے. جس امت سے ہم تعلق رکھتے ہیں اس امت کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا دیکھو, یا اسی بڑی خوبی ہے اس اعزاز کے بدلے اگر ہم ہمیشہ مرتے دم تک بھی سجدے شکر کریں تو اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتے. وہ کیا خوبی ہے؟ آپ نے کہا نحن الآخرون السابقون یوم القیامة. آپ نے کہا دیکھو زمانے کے اعتبار سے سب سے آخری میں آئے دنیا میں, انشاءاللہ جنت میں سب سے پہلے جائیں گے. کتنی بڑی خوبی ہے, یہ اعزاز دنیا میں کس کو ملا؟ حالانکہ سب سے آخری میں آئے زمانے کے اعتبار سے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جنت میں سب سے پہلے جاؤ گے. اسی طریقے سے آج دیکھتے ہیں آج کا نوجوان قرآن سے بھی دور ہے, اسے میوزک سے بڑی محبت ہے, اسے گانوں سے بڑی محبت ہے. جب میوزک آتی ہے تو کو سے فلم کا گانا وہ برابر بول سکتا,
मगर कुरान की कोई छोटी सूरत पढ़कर अगर आप उससे पूछें तो वो बता नहीं पाएगा। आपको बताता हूँ, आज के नौजवानों को कलमा पढ़ना भी नहीं आता, कलमे का क्या मतलब है वो भी नहीं जानते। आज का नौजवान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से भी मुकम्मल तौर पर दूर है। प्लस टू का बच्चा बेंगलोर में, मैं उससे पूछ रहा हूँ तुम नबी का नाम बता सकते क्या? तकरीबन 15 मिनट घुमाया उसे, अल्लाह का बंदा कहीं मोहम्मद और अहमद बोला रहा था, बोलता नबी रसूल बोलता। अरे जिस उम्मत में हम पैदा हुए, उस उम्मत के उस नबी के हाथों अल्लाह ने हमें हिदायत बख्शी, उसका नाम भी अगर नहीं जाना तो उससे बड़े और कोई मतलब बदकिस्मती की बात हो सकती है? हमने अपने बच्चों को, नौजवानों को नबी का नाम भी नहीं बताया। नबी का नाम जब नहीं मालूम है तो नबी की वो मतलब वो नबी को आइडियल कैसे बनाएगा? आज के नौजवानों में आप देखो, नौजवान ऐसा है या तो फिल्मी सितारों के पीछे भागता है या तो हीरोनों के पीछे भागता है। चंद दिनों पहले खतीब का एक वीडियो क्लिप सुन रहे थे, वो बोलते हैं अगर बड़े से बड़ा आलिम भी अगर हमारे पास आए तो हम उसे देखने की तमन्ना भी नहीं करते, उसे मिलने की तमन्ना भी नहीं करते, उससे बात करने को अपना एजाज भी नहीं समझते। वो अगर कौन तो भी जो है वो फिल्मी हीरो आया, पुलिस के लाठियां खाकर जाकर भी उसे देखने के लिए हम तैयार हो जाते हैं। हमारा जौक ऐसा है, सोचने की जौक, हमारे सोचने की चीज़ वैसी है। इसी तरीके से हम देखते हैं आज के नौजवानों को इस्लाम क्या मालूम नहीं। मैं आपको बताता हूँ, शादीशुदा तकरीबन 30 साल का नौजवान मुझे बोलता है, मौली साहब आज तक मुझे अपने जिस्म में बाल कहाँ का निकालना मुझे नहीं मालूम है। क्या रोना रोएंगे आप? 30 साल शादी होकर उसे ये नहीं मालूम कि बगल के बाल निकालना है, नाक के नीचे के बाल निकालना है, ये चीज़ भी नहीं बताई गई। हालांकि अपडेट है, सब चीज़ें हैं शहरों में, लेकिन दूर दूर तक इस्लाम कहीं भी नज़र नहीं आता। और उसी तरीके से आप देखेंगे आज का नौजवान इस्लामी तहजीब से भी दूर है, उसे ये नहीं मालूम कि पेशाब कैसे करना चाहिए। कभी कभी आटो में जाते इधर उधर देखते, ना तो उन्हें जो है क़िबले की तरफ देखता ना तो बैठता। मुझे खुद मालूम है, यह अम्मा पार्क है, एक मरतबा वहाँ अपने बच्चों के साथ गया था, मैं तजुर्बा बहुत बताता हूँ। देखो गया था हूँ, देखता हूँ कि एक नौजवान जो है वहाँ मुसलमान है, मतलब क्या तलाश कर रहा है। अब तलाश कर रहा तो मैं दूर से खड़े होकर देख रहा क्या कर रहा है इन्हें, तो देख रहा हूँ मैं कि वो ढेला लिया और बैठा भी ने खड़े होकर पेशाब करना शुरू कर दिया। तो मैं बच्चों को बोला रोको रोको, उसे रोक दिया। उसके बाद बोला देखो अल्लाह के नबी की हदीस है, क़िबले की क़िबला का एहतराम करना ज़रूरी है। हमारे पास क़िबले की तरफ पैर करने को बुरा समझते, क़िबले की तरफ मुँह करके पेशाब करना, उसकी पीठ पीठ करके पेशाब पैखाना करना ये मना है। बल्कि हदीस में तो आता है जो आदमी क़िबले की तरफ थूकता है वो थूक भी क़ियामत के दिन उसकी आंखों के सामने आएगा। जब बात इतनी ख़तरनाक है तो कैसे हम उसकी तरफ रुख करके पेशाब कर सकते? आज हमने अपने नौजवानों को ये भी नहीं बताया क़िबले की तरफ रुख करके पेशाब भी नहीं करते, पैखाना भी नहीं करते, और आज हमने अपने नौजवानों को वो आदाब भी नहीं सिखाए। कितने ऐसे नौजवान हैं जिनको लेटरिन की दुआ याद है? नहीं, दुआओं से हमारा कोई सहकार ही नहीं है। हमारी ज़िंदगी तो जानवरों से ही बदतर है, पर जानवर तो अपने रब को पहचानता है। अल्लाह तो यही फरमाता है सूरह आदियात में, घोड़े से सबक लो, घोड़े को मालूम है कि रब कौन है, मगर हम अपने रब की नियमतों में सर के तालू से पैर के तलवे तक डूबे हुए हैं, मगर उसके बावजूद भी हम अपने रब के नाशुक्र हैं। इसीलिए कहा इल्ला इंसान रब ही ना कनूद। और आज का नौजवान फितनों में इतना पड़ा हुआ है, सबसे बड़ा जो फितना उसके लिए है वो औरतों का फितना, लड़कियों का फितना, गानों का फितना, इश्क का फितना। इश्क के फितने ने हमारे नौजवानों को इतना गारत किया है, वो मोहब्बत के नाम पर मजहब भी नहीं देखता, कुछ भी नहीं देखता, गैर मुस्लिम लड़की से शादी करने में वो तैयार हो जाता है। चंद दिन पहले एक वीडियो आई, वो लड़की का नाम है इफ्रा, अफ्रा है वो असल में इफ्रा, वो किसी बरेलवी मकतब फिक्र के मदरसे से पढ़ी हुई लड़की है वो, देखे होंगे आप। अब उन्हें क्या करी, हिंदू से शादी कर ली। अब जाके वो सोशल मीडिया वाले उससे मतलब इंटरव्यू लेते हैं, क्या आप क्यों? उन्हें बोलती है हिंदू धर्म भी इस्लाम भी दोनों एक ही है। क्या है हमारे लड़कियों का अकीदे का मसला? क्या उसे मालूम नहीं अल्लाह ताला का नाजिल करदा जो दीन है उसी में नजात है, उसी में मुकम्मल तौर पर जो है हमारे लिए तहारत है, हमारे लिए मतलब नजात है? वो नहीं जानती। वो तो बोले क्यों शादी करे, बोलते मैं हिंदू लड़की से मुकम्मल तौर पर मैं मोहब्बत कर रही हूँ। देखो मोहब्बत के नाम पर इश्क के फितने में मुबतला होकर हमारे नौजवान लड़के लड़कियाँ तबाह बर्बाद हो रहे हैं। उनकी 24 घंटे की ज़िंदगी या तो चैटिंग में गुजरती, या फेसबुक में रहती, व्हाट्सएप में रहती, या तो फ़ोनों में रहती। लड़कियों से बात करना, लड़कियों से नाजायज ताल्लुकात रखना, अल्लाहु अकबर, जिना तो इतना आम हो गया है। शरीयत ने जिना को मुश्किल करके निकाह को आसान किया, हमने निकाह को मुश्किल करके जिना को इतना आसान कर लिया। बल्कि ये तो समझ में आता है जिना की कबाहत भी और उसकी बुराई भी हमारे जहनों से भी निकल चुकी है। अगर आप हमारे मुआशरे में जिना के बारे में गुफ्तगू करें, जिना ऐसा है लोग हंसते हैं।
حالانکہ اس کی قباحت ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے۔ وہ حدیث ہے قیامت کے قریب میں زمانہ کیسے ہوگا، بزار کی روایت آتی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے قریب میں زنا عام ہو جائے گا۔ کیسے زنا عام ہوگا؟ آپ نے فرمایا لوگ چھپ کر نہیں راستوں پر زنا کریں گے، گدھے گدھیوں کی طرح، یعنی انسان اپنے خواہشات میں جانور سے بدتر ہوگا۔ اس وقت وہاں ایک گزرنے والا اپنے اندر حیا کی صفت رکھے گا، وہ کہے گا ذرا وہ درخت کے پیچھے، جھاڑ کے پیچھے جا کر زنا کر لیتا تو کتنا اچھا ہوتا۔ ہمارے گھروں میں دیکھو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کے نام پر یہ عشق فتنے میں اتنی خطرناک ہماری نسل تباہ و برباد ہو رہی ہے۔ یہ سب فلموں کی دین، یہ سب سیریل کی دین۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں عقل دی ہے؟ اسے معلوم ہے خیر کیا ہے شر کیا ہے۔ اس کے باوجود بھی آپ موبائل لیتے ہیں یا اس میں دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اپنے پریکٹیکل لائف میں ان چیزوں کو نعوذ باللہ طے کر کے اس کے پیچھے بھاگتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں بڑی غلط ہے۔ بہرحال اسلام یہ بتاتا ہے بیماری کا علاج کیا ہے۔ آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ڈاکٹر بولتا یہ آپ کو بیماری ہوگی دوا کھانا۔ تو یہ ہمارا نوجوان جو فتنوں میں پڑا ہوا ہے اس کو فتنوں سے روکنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، یہ اہم ہے میرے دوہے تقریر کا اہم پوائنٹ۔ اہم بات کیا ہے؟ نوجوانوں کو فتنوں سے روکنے کے لیے سب سے پہلے ان کی ایمانی تربیت کی بہت ضرورت ہے۔ آج ہمارے نوجوانوں کا عقیدہ کیسا ہے؟ ہاتھ میں کڑا، کالا دھاگا، اٹھتا بیٹھتا یا علی عبد القادر جیلانی سب بولتے رہتا ہوں، کیسا اس کا عقیدہ صحیح رہے گا؟ اس کا عقیدہ صحیح ہونا، دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت۔ آپ نے 13 سال تک ماشاءاللہ حضرات صحابہ کرام کو اتنا پرفیکٹ کیا، مدینہ آنے کے بعد مدینہ کا ذرہ سا برا ماحول تھا وہ حضرات صحابہ کرام کے اخلاق پر اثر انداز ہو نہیں سکا۔ 13 سال آپ نے ایسی تربیت فرمائی، ایمانی تربیت۔ حضرت جندب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں ترتیب کیسی تھی، دیکھو یہ علماء نوٹ کرو، سب سے پہلے عقیدہ، ایمان اسے گھول کے پلا دینا، ایسا رہنا اس کے گوشت میں، اس کی ہڈی میں، انہیں بولا تو بولنا حضرت بلال کی طرح احد۔ اس کا ایمان کیسے ہونا؟ اس کا ایمان بلال کی طرح ہونا۔ تو سب سے پہلے ایمان مکمل کا مضبوط کرنا، بعد میں قرآن سکھانا۔ تو ایمان یہ اس کے بعد قرآن سکھائے تو کیا ہوتا؟ ایمان میں اضافہ ہوتا۔ آج ہم نے اس نبی کی ترتیب کو الٹ دیا ہے، ہمیں سب سے پہلے اسے قرآن پڑھاتے بعد میں ایمان سکھاتے، ناکام ہو جاتے۔ تو لہذا آج ضرورت ہے سب سے پہلے ہمارے نوجوانوں کے عقیدے کو اور ان کی توحید کو درست کرنے کی۔ وہ خبر میں جو سوالات ہوتے ہیں اس سوالات کے جوابات یاد دلاوات کے نوجوانوں کو، کیا سوال ہوگا؟ مر رب کا۔ کیا آج ہمارا نوجوان اس کا جواب جانتا؟ کیا تمہارا رب کون ہے؟ وہ بولتا کہ میرا رب اللہ ہے۔ اور اسے پوچھنا تم نبی کون ہے تو نبی کا نام بتانا، محمد، احمد، حاشر، عاقب، ماہی، رسول اللہ کے 5 نام صحیح مسلم میں آئے۔ اور اسی طریقے سے تمہارا دین کیا ہے تو بولنا دین اسلام ہے۔ تو جب تک ہم اپنے اپنے نوجوانوں کی ایمانی تربیت نہیں کرتے اس وقت تک ان کو فتنوں سے بچا نہیں سکتے۔ اگر ہم اپنے اگر نوجوانوں کا عقیدہ بلال کی طرح کرتے، یاسر کی طرح کرتے، سمیہ کی طرح کرتے، میں سمجھتا ہوں ہماری نوجوان نسل کبھی غیر مسلم لڑکیوں کے عشق فتنے میں مبتلا ہو کر مرتد نہیں ہوتے۔ ہم نے اپنے نوجوانوں کی ایمانی تربیت نہیں فرمائی، اس وجہ سے وہ ہر طرح کی فتنے میں بھٹک رہے ہیں۔ تو ایمان اور توحید وہ ایسی بہترین چیز ہے انسان کو برائی سے روکتی ہے۔ جیسے آپ ریموٹ لے کر وہ چینل بدلاتے رہتے ویسا سمجھیے ہماری زندگی ہے، آتے رہتے فتنے، آتے رہتے فتنے۔ ان فتنوں سے بچنے کے لیے ایمان سب سے پہلے ہے۔ ہم شرک میں پڑے، عقید توحید کمزور ہوا، انسان کیا ہوتا؟ فوراً نعوذ باللہ وہ شکار ہو جاتا۔ علماء یہی بتاتے توحید کے اندر وہ دم ہے کہ انسان کو برائیوں سے روک کر رکھتا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں حضرات صحابہ اکرام کی مثل جانتے نام، کتنے صحابہ تھے؟ 1 لاکھ سے زائد صحابہ تھے، مگر ماشاء اللہ اللہ کے نبی نے ان کے عقیدے کو اور اتنا مستحکم فرمایا، ان کے ایمان کو اتنا مضبوط فرمایا۔ صحابہ اکرام کی پوری تاریخ پڑھو، اس تاریخ میں آپ دیکھیں گے گناہ کم سے کم ہوئے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ صحابہ کا ایمان ایسے تھا، ان کے گناہ کم ہوئے۔ اللہ اکبر، ایمان جب پختہ ہوتا ہے ساتھ میں فتنے آتے ہیں، فتنے واپس چلے جاتے مگر اپنے ایمان پر باقی رہتے ہیں۔ کتنے ایسے واقعات ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام آتے، بولتے یا رسول اللہ زنا ہو چکا ہے، عورت بھی آتی، مرد بھی آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو زنا سے پاک کرتے۔ ایک مرتبہ ایک عورت نے زنا کر لیا شادی کے بعد، تو وہ نبی کے پاس آئیں، دل واقعہ عورتوں کو جا کے سناؤ گھر میں، یہ تو آؤ عورتوں کو یہ سناؤ واقعہ یہ، مجھے پاک کرو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ تم نے زنا نہیں ہے، یا رسول اللہ زنا ہو چکا ہے۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اور انہوں بولے میرے پیٹ میں بچہ بھی ہے، مطلب پاک بچہ نہیں تھا، وہ تھا بچہ۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا ان سے جاؤ ڈلیوری ہونے کے بعد آؤ۔
अगर हम होते, औरत होती, बोलते मौका मिल गया छोड़ गया अच्छा हुआ, लेकिन वो आखिरत की जो हिसाब दे उससे अपने आप खौफ खाते थे। क्या करिए मालूम, औरत वो ईमान अफरोज औरत वो जब भी गुनाह होता इस वाक़े को अपने सामने रखो दिल पिघल जाता है। तो क्या करिए मालूम, जैसे ही डिलीवरी हुई बच्चे को लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में चले गई, कहा या रसूल अल्लाह मुझे पाक करो, आप मेरे ऊपर हज जारी करो। आपने देखा आप रहमतुल्लाह अलमीन भी थे, उसके गोद में बच्चा है, अगर अल्लाह के नबी उस औरत को संसार कर देते तो बच्चे को दूध पिलाने का मसला आता। तो आपने फरमाया जाओ ये दूध पिलाने की जो 2 साल की मुद्दत है उसको मुकम्मल करके वापस आओ। क्या ईमान अफरोज औरत थी। हजरत साहबा इकराम गुनाह करते, गुनाह उनको घर में बैठने नहीं देता था, बेचैन कर देता। गुनाह वही है, करने के बाद इंसान परेशान हो जाना, और उस गुनाह से अपने दाम को बचाने के लिए पूरी कोशिश करना चाहिए। तो वो रिवायत साहबी रिवायत रावी रिवायत रावी कहते हैं 2 साल के बाद अपने हाथ में रोटी का टुकड़ा लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती, कहती हैं या रसूल अल्लाह मेरा बच्चा भी खाने के लायक हो चुका है, आप मुझे रजम कर दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कहा कि सीने तक गड़ा खोदा जाए। गड़ा खोदा गया तो सहाबा को भेजा जाओ पत्थर उठाकर उसे रजम करो। ये देखो गुनाह का एहसास कैसे है, और मुआशरे से जरायम को पाक करने का जो तरीक़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है बताया, अल्लाह ने बताया, उससे बेहतर तरीक़ा दुनिया में हो नहीं सकता। तो हुआ क्या, गड़ा खोदा गया, पत्थर मारते रहे। वो पत्थर मारने के दौरान क्या हुआ, मारते मारते खून का एक छींटा हजरत खालिद बिन वलीद पे उड़ा। हजरत खालिद ने क्या कहा, खालिद ने कहा लानत है इस औरत पर। अल्लाह अकबर, ये जुमला गलत था। हमें क्या है, गुनहगार से नहीं, गुनहगार के गुनाह से हमें नफरत होना चाहिए। जब ये खून उड़ा तो उस वक्त हजरत खालिद वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने लानत की, तो अल्लाह के नबी ने क्या जुमला इरशाद फरमाया, ये ऐसा है सोने के पानी से लिखने के लायक है। ईमान की तहारत जहाँ आती है गुनाहों की गलादत वहाँ जमा नहीं होती। आपने फरमाया ए लोगो, इस औरत ने जो तौबा की है अगर मैं मदीने के 70 लोगों में तकसीम करूं, इस तौबे की बरकत से अल्लाह ताला मदीने के 70 गुनहगारों को माफ़ कर सकता है। अल्लाह अकबर, क्या जुमला है। लिहाजा हमें ईमानी तरबियत बहुत ज़रूरी है, बच्चों की भी ईमान तरबियत बहुत ज़रूरी है। जब हम अपने बच्चों की ईमानी तरबियत नहीं करते, उनके अकीदे को मुस्तकम नहीं करते, उस वक्त तक हम अपने बच्चों को जो है फितनों से नहीं बचा सकते। इसी तरीके से फितनों से बचाने के लिए दूसरी बात, हमें सूरह यूसुफ का मुताला करना है। आज का नौजवान देखो, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कौन, खूबसूरत, खूबसूरत भी। आमतौर पर क्या होता है, इंसान अगर खूबसूरत हो गया तो उसे अपनी खूबसूरती पर नाज आ जाता, मैं हैंडसम छुकरा हूँ फुलां फुलां बोलता हूँ उन्हें। मगर यूसुफ को देखो, इमाम हसन बसी रहीमहुल्लाह तो बोलते अल्लाह ताला ने दुनिया में खूबसूरती के 2 हिस्से बनाए, आधी खूबसूरती दुनिया वालों को दी और आधी खूबसूरती हजरत यूसुफ और उनकी माँ को दे दी। अल्लाह अकबर, ये खूबसूरत, ये खूबसूरत, उनकी चाल चलन भी अच्छी, हैंडसम भी थे। कैसे थे, एकदम नौजवानी के दहलीज पर कदम रखे हुए। उनको शादी की ज़रूरत थी। वो क्या हुआ था, जब वो बाजार में बेचे गए तो मिस्र के बादशाह खरीद लिया था उसको। लंबा वाकया है। वो बादशाह की बीवी क्या करी, ये इनको देखकर बुराई का इरादा करी। जैसे ही हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कमरे में थे, दरवाज़ा बंद करके बोली मैं तुम्हारे लिए तैयार हूँ। आज का नौजवान भी कभी भी उसे कौन तो भी औरत फंसाई, मतलब व्हाट्सएप में फेसबुक में कहाँ तो भी मैं तुम्हारे साथ आता हूँ, दिल की फ़ोटो भेजती क्या तो करती, उसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामन का किस्सा ज़रूर पढ़ना चाहिए। क्या किया यूसुफ ने, देखो जैसे ही दरवाज़ा बंद करी फौरन जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भागने लगे। सबसे पहले बोले खाला माज अल्लाह, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह सबसे पहले बोले। क्या मतलब, इंसान जब फितने में पड़ता बल्कि मालूम होता उसे क्या करना, फितने से पनाह मांगना चाहिए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हर तरह के फितनों से पनाह मांगते। देखो वऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल, ऐ अल्लाह मैं दज्जाल के फितने से पनाह मांगता हूँ। हर नमाज में अल्लाह के नबी फितनों से पनाह मांगते, और कई बोलते वऊज़ु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात, और मैं हर जिंदा और हर मुर्दा आदमी के फितने से मैं पनाह चाहता हूँ। लिहाजा फितने में पढ़ने वाला नौजवान वो अल्लाह से कहे ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह में आता हूँ। जो बंदा अल्लाह की पनाह में आ जाए दुनिया की कोई चीज़ उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, अपने आप को जो है बचाने के लिए फितनों से क्या किया, खाल माज़ अल्लाह कहा सबसे पहले।
और उसी तरीके से उसमें और एक चीज़ भी है, वो आगे बताते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, अल्लाह तबारक व ताला की पनाह कहा। तो जो बंदा अल्लाह की पनाह में आ जाता है तो वो माशाल्लाह महफूज हो जाता है। एक देखो आज का नौजवान देखते हैं, एक कान की भी हिफाजत नहीं करता, आँख की हिफाजत भी नहीं करता, तो क्या होता है, इन तमाम का असर इंसान की शर्मगाह पे पड़ता है। आज के नौजवानों को देखो, शादी से पहले गलत रास्तों में पड़ गए, उसके बाद क्या होता है, उन्हें अपनी बीवी को मुतमईन करने की ताकत भी नहीं है, उसे जाके हो हकीमा के पास वो हलवे खाना पड़ता है उसे। क्यों? इसलिए कि वो अपने कान की हिफाजत नहीं कर रहा है, अपने आंख की हिफाजत नहीं कर रहा है, और इन दोनों की हिफाजत करने से ही क्या होती है, शर्मगाह की हिफाजत होती है। मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह ताला सूरतुन नूर में ये बताता है, जो लोग अपने शर्मगाह की हिफाजत करना चाहते हैं उन्हें अपनी निगाहों की हिफाजत करना होगा। आज का नौजवान निगाहों का कितना गलत इस्तेमाल करता, या तो लड़कियों की तस्वीरें देखता, या तो सामने जाने वाली औरत को देखता, उसका काम क्या, हमेशा मतलब क्या करना, गलत चीज़ें देखते रहना। हमारा सफ़र भी अल्लाह की मासियत के शिकार हो गया। जाने से पहले वाईफाई में बैठ के 3 घंटे की पूरी फिल्म डाउनलोड करना, पूरा सफ़र अल्लाह की मासियत। ना सफ़र के आगाज़ की दुआ, ना सफ़र में दुआ की कबूलियत का मतलब उसे एहसास होता है, और ना पहुंचने के बाद अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करता है। शकली बिन हुमैद रज़ी अल्लाह अन्हु एक सहाबी हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते, कहते हैं या रसूलुल्लाह, नफ्स की शरारतें बहुत हो चुकी हैं, मैं हमेशा गुनाहों में पड़ जाऊँ, क्या करूँ। ये दुआ नोट करो नौजवानों, जाने के बाद भी अगर आप चाहें तो मैं दे सकता हूँ दुआ। ये तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, मैं अपने आप नफ्स पर कंट्रोल नहीं कर रहा, नफ्स क्या कर रहा है, हमेशा मुझे बुराई की तरफ ले जाता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दुआ सिखाई। क्या दुआ सिखाई, ऐ शक्ल इब्न हुमैद, ये दुआ पढ़ो, अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिन शर्रि समई, ऐ अल्लाह मैं अपने कान के बुरे इस्तेमाल से पनाह मांगता हूँ। ये हेडफोन रख के जो गाने सुनते हैं ना, इसको मामूली मत समझो, ये कान के रास्ते से दिल में जाके जो इश्क का फितना जगह बनाता ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। मैं अभी पूछा लोगों से, दिल क्यों बनाया गया है, तो कोई जवाब नहीं देता। दिल क्यों बनाया है, बोलता है दिल समझने हैं, इंसान को जिंदा रहने हैं। दिल क्यों बनाया, सुनो, अल्लामा इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह, वो शख्सियत जिन्होंने अपने ज़िंदगी में अल्लाह की मोहब्बत का मज़ा चखा, अल्लाह के जिक्र से अपने ज़िंदगी को मामूर रखा, वो कहते हैं अल्लाह ने दिल इसलिए पैदा किया है कि उसके दिल में उसमें अल्लाह की मोहब्बत को रखा जाए। जब हम अल्लाह की मोहब्बत को अपने दिलों में रखने में नाकाम हैं, तो उसका नतीजा ये हुआ, गैरुल्लाह की सारी गलत किस्म की मोहब्बतें उसके दिल में आ गई। लड़कियों की मोहब्बत, हसीनाओं की मोहब्बत, गानों की मोहब्बत, ये वो सब मोहब्बत। आज नौजवानों को देखो, कान में हेडफोन रख लिया तो कहाँ है समझ में नहीं आता, कंडक्टर टिकट लेने आता तब भी उसे परवाह नहीं, बस ले लिए सुनना शुरू करे। और एक बात भी याद रखो, जिसके दिल में म्यूज़िक की मोहब्बत है, गानों की मोहब्बत है, उसके दिल में कुरान की पाकीज़ा मोहब्बत जमा नहीं हो सकती। आज के नौजवानों की हालत कैसी है देखो, गाने सुन सुन के हाल ऐसा है, दिल में निफाक का, कुरान चला तो बोलता आपका दल मुझे बर्दाश्त करने नहीं हो रहा है। हालांकि ऐसे होना, कुरान सुन के उसके दिल में ऐसी पाकीज़ा मोहब्बत होना, उन्हें म्यूज़िक सुना तो बोलना म्यूज़िक पहले आप करो, बल्कि हत हम तो ये चाहते हैं ऐसे बस में, ऐसे ऑटो में सवार हों जिसमें गाने चलते हों, म्यूज़िक चलते हों, वो ड्राइवर भी झूमते रहता, पीछे बैठने वाले भी झूमते रहते। आजकल तो माहौल ऐसा है, लड़के को बैठा लेके गाने डालने को जाता, ये कोई सूरत है? अब बीच में कहाँ तो भी जिना करता नहीं करता नहीं मालूम, ये उम्मत मुस्लिमा की सूरत हाल है। तो अल्लाह के नबी फरमाते, तुम मांगो अपने कान के बुरे इस्तेमाल से, और उसके बाद बोलते अल्लाहुम्मा औज़ु बिका मिन शर्रि लिसानी, ऐ अल्लाह मैं अपने ज़बान के बुरे इस्तेमाल से पनाह मांगता हूँ। आज के नौजवानों को देखो, मुंह खोले तो गाना गाता, म्यूजिक आते ही बोलता कौन सी फिल्म का गाना है, हालांकि उसका ऐसा उसका हाल तो ये होना चाहिए, अगर हम कोसी सूरत की आयत बोले तो सूरत का नाम बोलना उन्हें। और उसी तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिरी में बोलते अल्लाहुम्मा औज़ु बिका मिन शर्रि मनीयी, ऐ अल्लाह तू मुझे अपने शर्मगाह के गलत इस्तेमाल से मुझे क्या कर दे, नजात दे दे। आज देखो यहाँ बच्चे भी हैं, बोलने शर्म आती है। आज के नौजवान सबसे दूर हुए, मकसद ज़िंदगी से दूर हुए, उन्होंने समझे मेरा मकसद शर्मगाह का इस्तेमाल करना। ठीक है, अल्लाह ताला ने इंसान में ख्वाहिश रखी है, मगर उस ख्वाहिश को सही तौर पर पूरा करना इबादत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने बयान फरमाया, क्या कहा, देखो अगर कोई शौहर अपनी बीवी को मुतमईन करता है तो उसमें अजर है। अरे अजर है,
बाई से सवाब है। साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, कोई आदमी अपनी बीवी को मुतमईन करता है, उस जरूरत पूरी करता है तो कैसे सवाब मिलेगा? आपने फरमाया अगर तुम अपनी शर्मगाह का गलत इस्तेमाल करोगे तो क्या तुम्हें उस पर जो है क्या नहीं है, वईद नहीं है? लिहाजा आजकल हम देखते हैं नौजवान ख्वाहिशा में पड़ जाके उसको दबा दबा के मनी निकालते हैं, आजकल देख रही हैं, कभी औंदास हो जाते हैं। अल्लाह अकबर, मर्दों का मर्दों से ज़रूरत पूरी करना, औरतों का औरतों से ज़रूरत पूरी करना, ये समाजी अखलाकी बुराइयाँ हमारे मुआशरे में इतने आम हो रही हैं, हम देखते भी नहीं हमारे बच्चे क्या हैं। और हमारे नौजवान जो फितनों में पड़ रहे हैं उसका सबसे बड़ा जो बुरा असर होता है वो हमारे नौजवानों में अल्लाह का डर नहीं है, अल्लाह का डर नहीं है। अगर आप बोले तो मौली साहब तुम्हें अपना देख लो, हमें देख लेते हैं वैसा, क्या बोलता नौजवान मालूम आपकी खबर के बारे में आते, वहाँ जाकर झड़ती देख लेंगे क्या होता। अल्लाह अकबर, क्या अभी डर रिच नहीं है नौजवानों को, कुछ भी बोलो क्या भी बोलो समझ में नहीं आता, टस से मस नहीं होते। उन्होंने क्या समझते है ये गुनाह है ना, वो गुनाह का असर मुझे नजर नहीं आता है, इसलिए उसे क्या होती है फौरन गुनाह के बारे में आगे बढ़ता जाता है। हैदराबाद के एक शायर थे, वो क्या कहते हैं देखो, लज्जतें ख़त्म हो गई अमजद, लज्जतों का अजाब बाकी है। इंसान मजा कर लेता, बोलते इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह, मुझे ताज्जुब होता है आदम के बेटे पर, हमेशा की जन्नत के लिए, हमेशा की जन्नत को खोने के लिए क्या करता है वो, एक घंटे की ख्वाहिश को नौजुबिल्ला ना, मतलब क्या करता है उसमें मुब्तला हो जाता है। एक घंटे की ख्वाहिश के वास्ते हमेशा की जन्नत से महरूम होना ये अकलमंदी नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। और आपको ये बात बताता हूँ, अल्लाह ताला क्या किया, गुनाह हमें एक लज्जत रखा, वो लज्जत इंसान के लिए आजमाइश है। अल्लाह देखता मेरा बंदा इबादत में लज्जत पाता कि मेरा बंदा मेरे से बात करके मजा पाता कि यार, वरना नहीं तो गलत लज्जत में पड़ता कि अल्लाह तबारक व तआला देखता है। तो जहां बुराई होती है वहां बुराई से हट जाना चाहिए। वो हदीस बयान करके अपनी बात को आगे बढ़ा, 10 मिनट में खत्म कर लेते हैं। हजरत अबू रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के 7 किस्म के लोग, सुनो ये गौर से, मेरी उम्मत के 7 किस्म के लोग क्या करेंगे, अल्लाह ताला इनको अपने अर्श के साये में जगा देगा। अर्श कितना बड़ा है, सारी दुनिया को घेरे हुए हैं। इब्न उसैमीन तो बोलते हैं अल्लाह का अर्श कितना बड़ा है अल्लाह ही बेहतर जानता है। क़यामत के दिन हर एक आदमी अपने अपने गुनाहों के हिसाब से पसीने में डूबा हुआ होगा। वहाँ हर एक आदमी ये चाहेगा कि मैं पसीने से नजात पा जाऊँ और जो है अल्लाह ताला के अर्श के साये में चला जाऊँ। वो मुअज़्ज़िन जो अज़ान देता है उसके बारे में अल्लाह के नबी ने क्या कहा, क़यामत के दिन उसकी गर्दन लंबी होगी। जब गर्दन लंबी होगी तो उसका मतलब ये है कि वह क़यामत के दिन पसीने में नहीं डूबेगा, जैसा कि लोग बताते हैं। अब वो 7 किस्म के नौजवान कौन होंगे, उसमें एक आदमी ऐसा भी है, ये खूबसूरत अच्छे पोच रखने वाली औरत ने उसे बुलाया, उसने कहा मैं अल्लाह से डरता हूँ। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह ये भी फरमाते हैं, जो लोग नफ्सानी ख्वाहिशात में नहीं पड़ते, अपने नफ्स को कुचलते हैं और अपने नफ्स को अल्लाह की इताअत में लगाते हैं, ऐसे 7 किस्म के लोगों को अल्लाह तबारक व तआला अपने अर्श के साये में जगा देगा। आप जानते हैं वाकया, बनी इसराइल के 3 लोग जब बारिश से अपने आप को बचाने के लिए वो गार में गए थे ना, गार में जब गए तो क्या हुआ, वो क्या है चट्टान आकर जो है गार के मुंह पर बंद हो गई। उसमें एक आदमी बोला अय अल्लाह, असल में बात यह है कि मैं अपने चाचा की बेटी के साथ जिना करने गया, मैं उन्हें बोलता गुनाह का इकरार कर रहा है, तो गया तो वहाँ यह हुआ, जैसे ही मैं उसकी शर्मगाह खोलने लगा तो मेरे चचाजाद बहन ईमान अफरोज थी, उसे मालूम था ये जो है शर्मगाह का इस्तेमाल सही होना चाहिए। उसने कहा अल्लाह से डरो, ये किस जुमला, अल्लाह से डरो। तो क्या बोलता वो नौजवान बनी इसराइल का, अय अल्लाह मैं अपने चाचा की बेटी से अगर बुराई से रुका तो तेरे वास्ते, अय अल्लाह अगर ये अमल तुझे पसंद है तो ये जो है गार के मुंह से चट्टान को हटा दे। नेक अमल में क्या ताकत होती है, देखो अल्लाह से पनाह मांगे, नेक अमल का वसीला लेकर दुआ करे, माशाल्लाह दुआ के अंदर और अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना और जो है अमल साले के वसीले में ऐसी ताकत है चट्टान को भी जो गार के मुंह से मुकम्मल तौर पर हटा देता है। लिहाजा ज़रूरत है कि हम नौजवानों को मुकम्मल तौर पर जो है बुराई से रोकने की कोशिश करें। और एक बात भी है, यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखो, दरवाज़ा बंद करने आए तो हज़रत यूसुफ खामोश नहीं रहे बल्कि फ़ौरन भागे। इसी तरह हर नौजवान को बुराई से अपने आप को बचाने के लिए क्या करना, औरतों की फितने से फ़ौरन भागना। अगर कोई औरत अगर आपको चैटिंग करती है, दिल की फोटो भेजती है तो बोलना अल्लाह से डरो, उसे ब्लॉक कर डालना, उससे बातचीत नहीं करना। अगर हम उसका नंबर सेव करें उसके बाद जाके बात करें तो वहाँ से तो मुसीबत शुरू होती है। यूसुफ अलैहिस्सलाम कैसा भागे देखो, उन्हें पीछे से पकड़ने आई पकड़ने, पकड़ने के बाद क्या करी, ऐसे जोर से पकड़ी यूसुफ अलैहिस्सलाम औरत के फितने से भागने के लिए, ऐसे ही अपने आप को बचाए, शेड फट गई मगर अपने आप को उस जो है फासिक फाजिर औरत के हवाले नहीं किया।
अच्छा बोलते हैं ना चोर की बमड़ी, सबसे पहले क्या करी, शेठ फटते ही शौहर के पास जाकर बोली, इन्हें मेरे साथ बुरा का इरादा कर रहा है इन्हें। उन्हें भी अकलमंद था, उन्हें क्या बोला मालूम, देखेंगे शेठ कहां से फटको है, सामने से फटको है पीछे से फटको है, जब सामने से फटे तो अलग है, पीछे से फटी तो उन्हें पाकीजा तुम्हें गुनेगार। बाद में शेठ देखी गई तो पीछे से फटी हुई थी, बुरी लगी, आए औरत तेरे अंदर बुराई है लिहाजा तू तौबा कर। अल्लाह अकबर, ये औरतों का फितना इतना खतरनाक है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम तो बोलने लगे, या अल्लाह अगर तेरी मतलब मदद ना हो, इखलास ना हो, तो हो सकता है मैं लड़कियों के इसमें गिरफ्तार हो जाऊं। वो बोलने लगे क्या करे, जुर्म करे बोल के बादशाह क्या कह रहा है, यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल भेज दे रहा है। यूसुफ अलैहिस्सलाम बोले, औरतों की फितने से अपने आप को बचाने के लिए मुझे जेल की सलाखें देखना पसंद है, मगर औरतों के फितनों में कभी नहीं पड़ूंगा। और उसी तरीके से और नौजवानों को फितने से रोकने के लिए हमारे पास और एक बड़ी चीज़, हमारे नमाजों में इखलास होना चाहिए। आज देखो हमारा नौजवान नमाज ही पढ़ता, बाहर जाते ही लड़की से बात करता, तो उसी नमाज पढ़े आप, योगा करे, नहीं तो क्या धोखा दे रहे हैं आप। ये बात और नौजवानों को ऐसे भी देखे, लड़की से बात कर ले को आते ही रहते हैं मस्जिद के सामने, आके बोलते हैं नमाज के बाद बात करते हो तुम ना, ये कौन सी नमाज पढ़े आप। नमाज तो ऐसी है, नमाज पढ़ने से इंसान गुनाहों से अपने आप को बचाता है। आप नमाज जो पढ़े वो नमाज झूठी नमाज है, वो आपको जो नमाज आपको औरतों के फितने से नहीं रोकती, इतने फितने फितने इससे आपको नहीं रोकती, वो कौन सी नमाज है। लिहाजा नमाज के बारे में अल्लाह क्या फरमाता है, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, नमाज इंसान को बुराइयों से रोकती है। इस बात पर मैं अपनी बात को ख़त्म रखता हूँ। हमारे नौजवानों को फितनों से बचाने के लिए एक बेहतरीन नुस्खा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, वो क्या है देखो, हम अगर अपने नौजवानों को गाने से बचाना, उनके दिलों से औरतों के फितने को निकालना, और जो है उनके हाथों को गलत मैसेजेस लिखने से अगर हम दूर रखना चाहते हैं, तो सबसे बड़ा जो अहम किरदार है किसी चीज़ का है, तो वह तहज्जुद की नमाज है। नौजवानों को तहज्जुद की नमाज की आदत डालो। अब पूछेंगे तहज्जुद की नमाज, अब हमें दिन में नमाज़ पढ़ को फितने से अगर नहीं बचे, तो वो रात में नमाज पढ़े तो कैसे हम अपने आप को बचा सकते हैं। देखो उलमा क्या बताते हैं माशाल्लाह, वो जो बंदा रात में खड़े होकर अल्लाह के सामने नमाज पढ़ लेता, अल्लाह ताला माशाल्लाह उसकी आज़ा की हिफाजत करता है। अल्लाह अकबर, उसकी आज़ा की हिफाजत करता। रात में अगर आप नमाज पढ़े तो कान भी महफूज हो जाते, आपके दिल भी महफूज होते, आपके हाथ भी महफूज हो जाते, और अल्लाह ताला आपकी नमाज में ऐसी ताकत देता, बुराई की तरफ उठने वाला हर कदम भी माशाल्लाह मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाता है। और उसी तरीके से औरतों के फितनों से और तमाम फितनों से हमारे नौजवानों को बचाने के लिए नौजवानों की शादी में देर नहीं करना चाहिए, यह आखिरी बात है। आजकल हम देखते घरों में, नहीं भाई भाना ही उसके भाना की शादी करके कर लेता, कहते हैं कहते भी है शरीयत में भाना की शादी कर कुछ करना, बल्कि मैं आपको जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु का वाकया सुनाता हूँ। उनकी 9 बहनें थीं, कितनी 9 बहनें थीं। जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह नहीं कहा मैं अपने पूरे भाना की शादी करके कर लेता हूँ, बल्कि उन्होंने क्या किया, एक मैरिड औरत से शादी की, मैरिड बोले तो बेवा से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर से पूछा, जाबिर अगर तुम नौजवान लड़की से शादी करते तो तुम्हें बहुत मज़ा मिलता, तुम उससे खेलते वो तुमसे खेलती। देखो बहनों का कितना ख्याल है। जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह अगर मैं एक नौजवान औरत को ला लूँ तो क्या होगा, मेरी बीवी और मेरे भानों के दरमियान में लड़ाई पैदा हो जाएगी, दो सब नौजवान हैं, मैंने एक बेवाते शादी इसलिए की, वो मेरे बहनों को चोटी डालेगी। अल्लाह अकबर, ये भावज भी नड़न का रिश्ता कितना अच्छा था। देखो आज मुआशरे में भावज नड़न वाले तो सांप भी मुंगूस की तरह बना कर रखे हैं, हम उसे साले भोनी को वैसा बना के रखे हैं। तो बोलते या रसूल अल्लाह वो मेरी बहनों को चोटी डालेगी, मेरे बहनों को कंगी करेगी। 9 बहनों को माशाल्लाह एक भाई ने मुकम्मल तौर पर संभाला। लिहाजा पूरे तफसील का मतलब मौका ये है नहीं है, तो इस वक्त अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए ये कहना चाहता हूँ, अगर हम अपनी नस्ल को मुकम्मल तौर बचाना चाहते हैं तो अपने नौजवानों को हमें मुकम्मल तौर पर दुरुस्त करना होगा। ये बहुत अच्छा इकदाम है। रात में यहाँ रहे, अपने घर से दूर रहे, तो इंसान क्या होता है, मस्जिद से ताल्लुक़ रखा तो मस्जिद का असर भी उसके ऊपर होता है। आप अच्छी तरह जानो, जैसे ही आप मस्जिद के अंदर दाखिल होते, समझो उस जन्नत में जाने से पहले दुनिया की जन्नत है। ऐसी मस्जिद है, मतलब यहाँ आए तो इंसान नेक बन जाता। देखो मैं आपके सामने तखिर कर रहा हूँ, आपके दिल पर उसका असर हो रहा है, असर हो रहा है।
वो मस्जिद के गेट के बाहर जाने से पहले तक रता हुआ, जैसे ही बाहर चल जाते वो दुनिया बदल जाती। इसीलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद से निकलते ये दुआ पढ़ते, नसाई की रिवायत है, ये दुआ आप भी पढ़ो, जैसे ही निकलते बोलते अल्लाहुम्मा असिमनी मिनश्शैतानिर्रजीम, ऐ अल्लाह तू मुझे शैतान से बचा ले। जब आप मस्जिद में दाखिल हुए तो रहमान के बंदे थे, रहमान के बंदे थे, आपके दिल पर मस्जिद का असर हुआ, आपके दिल में तकवा पैदा हुआ, आपके दिल में डर पैदा हुआ। खतीब का खुतबा सुनकर, मुहाजिर का मुहाजरा सुनकर, वाज़ो नसीहत सुनकर, कभी ऐसे होता है हमारे आंखों से आंसू भी जारी हो जाते हैं, तो बंदा जाने से पहले बोलता है अल्लाह जैसे तूने मुझे अपना बंदा बना के रखा, जब मैं मस्जिद के बाहर जा रहा हूँ तो मुझे मेरे ऊपर शैतान के हमले होने ना पाए। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ पढ़ के जाते थे। इसी तरीके से नौजवानों को फितनों से बचाने के लिए ज़रूरी है कि नौजवान उलमा से जुड़कर रहें। हमारे नौजवानों को हम देखते हैं कौन की टाई बन लेकर आया, पैंट शर्ट पहन लेकर आया, उसके बयान सब सुनते। मैं आपको पूछता हूँ, एक आदमी हस्पताल में इंजेक्शन डालता, दवाएँ लिख को देता, अगर उन्हें स्टेथोस्कोप रख ले को बैठगा तो डॉक्टर बना तो कितने लोगों को मार देगा ना उन्हें। आप उस डॉक्टर बोलते अगर उन्हें क्लिनिक खोला तो उसके खिलाफ केस हो जाएगा। लिहाजा टाई वाले गैर उलमा सब होते हैं उनकी तकरीरें नहीं सुनना चाहिए। हमारे नौजवानों खाली बॉडी लैंग्वेज अच्छी होना, उन्हें खाली अच्छा बोलना, सही बात बोले तो नहीं समझते लोग। तो गैर उलमा की, ब्रदर्स की, फलां फलां की जो चीज़ें उन उसे अपने आप को बचाओ और उलमा की बात सुनो, रब्बानी उलमा की बात सुनो। जैसे आपके फ़ोन में एक डॉक्टर का नंबर रहता, पुलिस का नंबर रहता, एक का नंबर रहता, उलमा से जुड़कर रहो। और याद रखो ये उलमा माशाल्लाह हमारी नहर में, हमारे मुआशरे में बहती नहर की तरह हैं। बल्कि आमश रहिमहुल्लाह तो बोलते अगर उलमा ना होते तो सारे दुनिया ही जानवर बन जाते। उलमा हैं, आपको हिदायत करा सा दिखा रहे हैं। माशाल्लाह कितने नौजवान उलमा हैं, यहाँ नौजवान भी हैं, उनसे इल्म हासिल करो। वो हैं, वो इल्म देना चाहते हैं मगर आने वाला कोई भी नहीं, लिहाजा इसकी तरफ तवज्जो दो। उलमा से जितना जुड़कर रहोगे फितनों से अपने आप को बचा कर रखोगे, उलमा से जितना दूर रहेंगे फितनों में उतना पढ़ोगे, और फितनों से अपने आप को बचाए नौजवान क्या करना, नेक दो लोगों से दोस्ती करना। हमारे पास होता क्या है, देखो फेसबुक में यह गैर मुस्लिम पेज बना के रखा, उसमें लाखों मुसलमान लड़कियां अपनी फोटो भेजकर दोषी जाएं अपनी नौजवानी को गारत कर रही हैं। बनाने वाला कौन, फेसबुक का पेज बनाने वाला गैर मुस्लिम है, उसमें मुसलमान लड़कियों को अपनी फोटो डालने क्या जरूरत है। ये फेसबुक में, व्हाट्सएप में, इधर उधर हम जो है वो गारत हो जाते हैं। और एक धोखा भी होता उसमें, वो क्या होता है, इन्हें लड़की रहती उसमें लड़का बताता, उसमें लड़की है तो लड़की बताता, क्या ज़रूरत है फेसबुक में जाके चैटिंग करने की वजह से। आजकल तो अल्लाह का डर भी इतना गिरा, वो बुरी दोस्ती की वजह से इंसान गारत होता है। और सबसे बढ़ के ये काले जस्मे यूनिवर्सिटियों में हमारे पढ़ने वाले बच्चे गैर मुस्लिम लड़कियों से जहाँ दोस्ती रखते हैं तो होता क्या है, वही जाकर उनके लिए फितना बनता है। लिहाजा आप अपने बच्चों को, बच्चियों को कॉलेज में भेजो, यूनिवर्सिटी में भेजो, मगर जाने से पहले उनकी हिफाजत का पूरा सामान रखो। हमारे बच्चे कहीं जहनी तौर पर मुतद ना हो जाएं, हमारे बच्चे हिंदू नहीं बनना, हमारे बच्चे ईसाई नहीं बनना, हमारे बच्चों को पकड़ के रखो, इस तरीके से मुकम्मल तौर पर कोशिश करो। इसी पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से हमारी दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको दीन पर साबित कदम रखे, अल्लाह ताला नौजवानों को दीन से जुड़कर तौफीक अता फरमाए। ये जो प्रोग्राम रखा गया है, अल्लाह ताला प्रोग्राम चलाने वालों को, मस्जिद के जिम्मेदारों को और यहाँ जितने उलमा और हमारे तलबा हैं, अल्लाह ताला सबकी कोशिशों कबूल फरमाए। अल्लाह ताला हमारे नौजवानों को नेक बनाए, उसमें जो राह रास्ते हटे हुए हैं अल्लाह ताला उन सबको हिदायत की दौलत से मालामाल फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।